कहते हैं कि घर को बनाना या तबाह करना हातून के हाथ में होता है हातून चाहे तो अपने हामद के साथ मिलकर उसे आसमानों की बुलंदियों तक पहुंचा दे लेकिन अगर वही हाथून तबाही पर उतर आए तो हर हद से गुजर जाती है आज ऐसी ही एक हकीकत से हम पर्दा उठाने जा रहे हैं जिसमें हातून ने अपने ही हामिद को ना सिर्फ नशा करने के इल्जाम में डग हॉस्पिटल दाखिल करवा दिया, बल्कि हॉस्पिटल इंतजामिया से मिली बगद करके उसे बतरीन शद्धता का निशाना भी बनाया। ये बिल्कुल इस वक्त हम वजीराबाद में जो है यहां पे एक मनशात का हॉस्पिटल है। गुलाम दस्तगीर मनशात हस्पिताल के नाम से ये काम कर रहे हैं और मेरे साथ इस वक्त शहजाद मेहर साहब मौजूद हैं जो इसके ऑनर हैं और इन पर जो इल्ज़ाम है वो है कि अताउल्ला जो है उसने इल्ज़ाम लगाया है कि इन्होंने मुझे ज़बरदस्ती जो है अगवा करके यहाँ पर उसकी बीवी से जो है पैसे लेकर जो है उसको यहाँ पर ज़बरदस्ती रखा और उसने उसके घर से जो है वो सामान उठा लिया और उसकी जायदाद पर कब्ज़ा कर लिया इस हवाले से हम पूछते हैं शहजाद साहब से शहजाद साहब ये आपके पास कितने दिन रहा है वो जी मुझे ना इसकी आई है अली भट्ट की कॉल अली भट्ट ने मुझे कॉल किया है कि भाई ये एक ना मरीज़ है वो आइस का नशा करता है मैं उस टाइम शादी पे था मैं अपने मामू की बेटी की शादी पे था तो मुझे उसने बोला कि आप आगे मरीज़ ले जाएं मैंने बोला कि मैं ना आता हूँ थोड़ी देर तक एक कॉल मैंने बंद की घंटा गुजर गया घंटे के बाद फिर कॉल आई मैंने कहा यार मैं ना शादी पर हूँ फारग होता हूँ तो मैं आता हूँ जब मैं उधर गया गाड़ी पे अपने चाचा के बेटे के साथ गाड़ी पे गए हम भाई को लेने गाड़ी में बिठाते मैंने बोला अली बट ये नशा नहीं करता इसने बोला नहीं भाई करता आप ले के जाएं हम जो है ना सुबह आएंगे इसकी वाइफ साथ अच्छा कितने दिन आपने यहाँ पर उसको रखा है तकरीबन चार दिन हमारे पास रहा है अच्छा वो जी चार वो भी दिन, चा, वो चार दिन वो यहाँ पे रहा है और वो नशा भी नहीं करता आप ये कह रहे हैं अच्छा आपके पास क्या अख्तियार फोन करे और वो बंदे को आप उठा के ले आते हैं और यहाँ लाके आप उसको कैद कर दे जूँ जूँ हम इस केस में आगे बढ़ रहे थे हम पर हकीकत आशकार होती जा रही थी ऐसे में हातून और अस्पताल की एक कॉल रिकॉर्डिंग भी हमारे हाथ लग गई जिसमें हातून अपने जुर्म का इकरार कर रही थी ਭਾਈ ਤੁਹਾਡੇ ਤੇ ਕੋਈ ਟੈਨਸ਼ਨ ਨਹੀਂ ਹੈ ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਸਾਥ ਗੱਲ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਟੈਨਸ਼ਨ ਸਿਰਫ ਇਹ ਸੀ ਕਿ ਕਿ ਅਸੀਂ ਸਲਾਹ ਮੰਗਦੇ ਸੀ ਸਾਨੂੰ ਸਲਾਹ ਨਹੀਂ ਆ ਦਿੰਦੇ ਅੱਛਾ ਕਿ ਮੇਰੇ ਅੱਛਾ ਮੈਂ ਕਹਿੰਦਾ ਸਿਰਫ ਇਹ ਵੇ ਇਹ ਨਸ਼ਾ ਕਰਦਾ ਸੀ ਭਾਈ ਸਿੰਗਾ ਕਿ ਆइज ਮੈਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਫੀਜ਼ਾਂ ਦੇ ਦਿੱਤਾ ਉਹ ਮੇਰੀ ਭੈਣ ਤੇਰਾ ਤੇਰਾ ਬੰਦਾ ਕੋਈ ਨਸ਼ਾ ਨਹੀਂ ਕਰਦਾ ਅਸੀਂ ਤੈਨੂੰ ਉਸ ਦਿਨ ਦੇ ਕਿਨੇ ਪਿਆ ਕਿ ਤੇਰਾ ਬੰਦਾ ਕੋਈ ਨਸ਼ਾ ਨਹੀਂ ਕਰਦਾ ਤੂੰ ਜਾਣ ਕੇ ਆਪਣੇ ਬੰਦੇ ਦਾ ذلیل ਕਰਾਨੀ ਪਈ ਤੂੰ ਪਹਿਲੇ ਨੰਬਰ ਤੇ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਧੋਖਾ ਕੀਤਾ ਮੈਂ ਤੈਨੂੰ ਬਾਦਿਆ ਫੋਨ ਦੇ ਗੱਲ ਕਰਨਾ ਪਿਆ ਕਿ ਭੈਣ ਮੇਰੀ ਹੈ अपने घर दैटल अपने घर सुलझा तू क्या नहीं तेन फीस ना कर दे जब हमने हस्पताल इंतजामिया से पूछ गछ की तो पहले तो वो मुख्तलिफ हेलों बहानों का सहारा लेते रहे और सारा मलबा खातून पर डाल दिया हमने तो उसको पहले ही कहा कि भाजी ये बंदा नशा नहीं करता फिर हमारे पास उसके भाई का नंबर कोई नहीं था जब भाई की कॉल आई है हमने फौरन उनको कहा कि आप भाई फलान जगह पे आजये हम आपको आगे से रिसीव कर लेते हैं भाई आए हैं भाभी आई है ती, ए, तीन मर्द और एक औरत आई है एक उनकी भाभी थी तीन भाई थे उनके साथ मैंने जो है ना मैंने कहा ये बीवी इसकी ने जो है इसको दाखिल करवाया लिहाजा इसको आप ले के जाएं हम आपका नंबर ढूंढ रहे थे अताउल्ला को ने भी यही कहा कि ये भाई अच्छे हैं हम मैंने फिर मूवी बनाई है ये अताउ्ला भाई हैं जी इनका ना घर का मेटल था इनकी बीवी ने इनको जो है ना हमारे पास दाखिल करवाया था तो ये इनके भाई हैं ये भी इनके भाई हैं और ये इनकी भाभी हैं ये भी भाई हैं ये हाँ हमारे से ना इनको ले लेके जा रहे हैं खुद जुर्म है जुरम नहीं मैंने कर रहा मैं जुर्म नहीं मैं कर रहा ना मैंने जुर्म तस्लीम करने वाली बात की है इसकी वाइफ बार बार हमें टॉर्चर ये करती है की मैं आपके पास आती हूँ पैसे देती हूँ आप कौन होते हो छोड़ने वाले ठीक है ठीक है जितनी देर घर वालों की कॉल नहीं ना नहीं। हमने उतनी देर घर वाले देखे ना घर वाले ने कॉल किया वो मियाँ की जायदाद वो इल्जाम लगा रहा है मैंने, मेरी, दी दी मेरी जायदाद मेरी पे मैंने कर लिया और शेजाद साहब ने जो है पैसे लेके मेरी जगह मैं इस चीज की भाई ना मुझे जरुरत है पैसे लेने की ठीक है हम खाने के पैसे लेते हैं हम लेते हैं आपने जो वीडियो हमारे साथ शेयर की है हमारे प्रोड्यूसर वो इस वीडियो के इस प्रोग्राम में शामिल करेंगे आपका मुकम्मल सामने आएगा के के पास चलते हैं हैं हम उनसे भी लेते मुताबिक इसने ये सब कुछ अपने हामन को सबक सिखाने के लिए किया लेकिन ऐसा मान भी लिया जाए तो ये कानून और इंसानियत के बिल्कुल मुनाफी है इसके साथ ही हमें इजाजत दें अपने कमेंट में हमें अपनी राय से जरूर आगाह करें कि आपको हमारी ये क्राइम स्टोरी कैसी लगी हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें लाइक करें और बेल का बटन ज़रूर दबाएँ ताकि हमारी नई वीडियोस आप तक पहुंचती रहें बहुत शुक्रिया अल्लाह हाफिज़